चेकिंग करवा लेते हैं फिर। तो यहाँ पे पूनम मामी का भी बैग चेक हो रहा है। काफ़ी भीड़ हो रही है यहाँ पे। और तो गाइस अब हम आ चुके हैं सिटी मॉल के अंदर और अब हम करने वाले हैं थोड़ी सी शॉपिंग। तो सबसे पहली वाली शॉप पे चलते हैं। ओके गाइस, अब हम दूसरी शॉप पे जा रहे हैं। गाइस अभी हम जा रहे हैं इस वाली शॉप में। उधर से ही दे दे। वाली शॉप पे भी कुछ अच्छा नहीं लगा तो अब हम दूसरी वाली शॉप पे चलते हैं।
राखी पे है मतलब ये भी बहुत है। इसके साथ पैंट आएगा आपको कजीगा उसका नंबर लिया था। शोल्डर से लगाओ, शोल्डर से आप ही लगाओ अपना क्योंकि आपको एक ये ड्रेस वैसे बहुत सुंदर चल रहा है। ये सोबर कुछ भी नहीं है ड्रेस में, ये पीस बहुत क्लासिक है। और इसका दुपट्टा देखना फुल 1.25 मीटर का है। एक बार आपका हैंड इधर करना, लगा के देखो। क्या कर रहे हो? ये पहनने के बाद बहुत अच्छा लगेगा। अच्छा है आइसक्रीम? कैसा है ननू? भी होगा नहीं 1080 हो रहा है आफ्टर 20%, तो मैं आपसे 1000 नेट लूंगा, 20 भी प्लस ही कर रहा हूँ। रेंज भी इससे है, लुकिंग भी इससे है। नहीं आपका ये रेंज जाओ ना दी थोड़ा सा, रेंज का मुझे बहुत अच्छा मान रहा हूँ बजट भी देखना पड़ता है। चलो अंदर चलते हैं। ये अंकल के पास से तो अभी तक कुछ समझ आया नहीं है, देखते हैं। और हनु तो यहाँ इस सिटी मॉल के इसको देख रहा है कब से। आपको कैसा लग रहा है ये? अच्छा लग रहा है कि देखो ये सिटी मॉल का पूरा एक स्ट्रक्चर है। वॉश करने भी जाना पड़ेगा। चलो अंदर चलते हैं। क्या कर रहे हो आप यहाँ पे? आगे का वीडियो देखना है तो आपको करना पड़ेगा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। और उसके बाद आप
यूट्यूब पे हमारा इस वीडियो का पार्ट 2 भी देख सकते हैं।